बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलाम वालेकुम भाई तुहाडे लिए अज लैके आया जी तुहाडे अपने यूट्यूब चैनल CTN ट्रैक्टर ते जंगल दा बादशाह बिलारस 510 ट्रैक्टर फॉर सेल सजनों मॉडल है जी 2006। वीडियो शुरू करने तो पहले तो हमेशा की तरह रिक्वेस्ट है कि चैनल ते नवे जे तो इसमें सबसक्राइब कर लो। इस चैनल ते तुहानू सिर्फ और सिर्फ बिलारस 510 MTZ 50 इन्हां ट्रैक्टरां दी परफॉर्मेंस ते फॉर सेल की वीडियो देखने को मिलदियां रहणगियां। तो इस चैनल में जरूर सबसक्राइब करो सजनों। जिन्होंने सजना वीर भरावां ने मेरे इस चैनल में सबसक्राइब किया है उन्होंने दिल तो शुक्रिया अदा करने। यह जी बिलारस 510 मॉडल 2006 है जी। रंग रूप तुसीं इसका वेख लो जी, तुहाडे सामने है। बंपर लगे हुआ चंगा, छत लगी हुई है। बाकी बैक साइड तो वेख लेने लगी हुई कि नहीं लगी हुई। रिम बिल्कुल बेदाग साफ सुथरे, टायरों की कंडीशन तुहाडे सामने है जी। ठीक है, पॉइंट तुसीं आप ही उन्होंने कढ़ लिया जी। बाकी यह जनरेटर चेक कर लो, सेल्फ स्टार्ट ट्रैक्टर के इंजन की सूरत हाल वेख लो जी। रंग रूप इसका चेक कर लो, ठीक हो गया। इस तरह यह बोतल वेख लो जी, ठीक है। बाकी इस साइड के इंजन की सूरत हाल वेख लो, थल्लों चेक कर लो जी। इसमें लीवर वगैरह वेख लो, स्टेयरिंग, ड्राइवर सीट, छत चेक कर लो जी। बाकी यह पिछले टायरों की कंडीशन तुहाडे सामने है जी, यह वेख लो। रिम बिल्कुल बेदाग ने, साफ सुथरे रिम ने। टायर तुहानू विखा दिते ने जी, ठीक है। पॉइंट इन्हों के आप ही बना लिया जी किन्ने किन्ने। बैक साइड तो हिच लगी हुई है सजन, यह बैक साइड तो इसकी लुक चेक कर लो, ठीक है। इस तरह यह चेसी पत्तरी वेख लो जी, ठीक हो गया। यह टूपा वगैरह वेख लो, इस साइड तो वेख लो। सेल्फ स्टार्ट ट्रैक्टर है जी। दूसरी साइड वाला टायर वेख लो, ठीक है। इस तरह रिम चेक कर लो, बिल्कुल बेदाग साफ सुथरा सीधा पतला ट्रैक्टर। इंजन गेयर हिस्से का चंगा है, ठीक है। बाकी सलब वेख लो जी, डीजल पंप वेख लो। इस साइड तो इंजन की सूरत हाल वेख लो, 2006 मॉडल है जी, चेक कर लो। दूसरी साइड वाला अगला टायर वेख लो, रिम चेक कर लो। इसमें कड़ा जहा वेल्ड प्लेट जी लगी हुई है, ठीक है। यह फ्रंट तो सजनों कैश के खुले वर्के ने जी। मालक इसकी डिमांड 13.5 लाख रुपये कर रहे हैं। 13.5 लाख रुपये की डिमांड कर रहे हैं। मौके पर घाटा वाधा हो जाएगा। कोई सज्जन वीर भरा मेरा लेना चाहे रबता कर सकता है। रबता नंबर मैं दे दिता डिस्क्रिप्शन, जो तो रबता करके तो तुसीं ये ट्रैक्टर खरीद सकते हो। अपने वीर को दो इजाज़त। एक नवी वीडियो लैके फिर हाजिर होवांगा, उदों तक अल्लाह।